बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुकिंग इन फूड वैली। आज आपके लिए बहुत इफ़ेक्टिव कहवे की रेसिपी लेके आए हैं। फॉग की वजह से, स्मोक की वजह से, जो सर्दियां आई हैं, वेदर चेंज हुआ, उसकी वजह से स्कूल गोइंग बच्चों में, ऑफिस गोइंग लोगों में, सुबह सुबह जो घर से निकलते हैं काम के लिए, स्कूल के लिए, उनमें बहुत ज़्यादा खांसी की शिकायत हो जाती है, ठंड लगने की शिकायत है। तो उसके लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। आपके इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग करेगा इंशाल्लाह, रिस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करेगा। और सबसे बड़ी बात, इसके कोई इस तरह की चीज़ों के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। आप इनको आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। रात के वक्त आप 1 कप बना के बच्चों को दीजिए, बड़ों को दीजिए, इंशाल्लाह बहुत अफाका होगा। बस ये है कि इसके बाद कोशिश करें पानी वगैरह ना पिए। जब लास्ट में सोने लगे तब इसको इस्तेमाल करें। तो शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। सबसे बहुत सिंपल से इंग्रेडिएंट्स इसमें इस्तेमाल हो गए। अंजीर है मेरे पास, ये देखिए, आम बाज़ार में मिल जाती है। इस तरह से अगर आपके पास छोटे पीसेस हैं तो आप छोटे ले लें, बड़ी मिलती हैं तो आप बड़े यूज़ कर लें, नो प्रॉब्लम। उसके बाद हनी है हमारे पास, किसी भी कंपनी का ले लीजिए, ये इसमें यूज़ होगा। सबसे पहले हमने ये 2 छोटे पीसेस लिए इस तरह से, और इसको बिल्कुल छोटे छोटे हमने पीसेस में इसकी कटिंग कर लेंगे। और उससे आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कर दिया कीजिए। ये हमने इसके पीसेस बना लिए हैं छोटे छोटे से, देखिए ये सारे पीसेस इस तरह से आपने कटिंग कर लेनी है आराम से। उसके बाद हम एक पैन लेंगे, और ये जो आम चाय वाला कप होता है, छोटा कप, उसके 2 कप हम पानी के इसमें ऐड कर देंगे इस तरह से। और इसको हम कर देंगे कवर, ताकि जल्दी से बबल्स बन जाए, जोश आ जाए। ये देखिए बबल्स बन रहे हैं। अब हम इसमें शामिल कर देंगे ये जो हमने अंजीर की कटिंग करके रखी थी वो, और साथ ही हम फ्लेम को लो कर देंगे। अब हम तेज़ फ्लेम पे नहीं इसको बनाएंगे। 5 से 7 मिनट आराम से ये फ्लेम इसी तरह से लो फ्लेम पे पकता रहेगा। और 2 कप जो है वो 1 कप रह जाएगा, यानी 1 कप पानी आपने खुश कर लेना है। और ये देखिए अंजीर किस कदर सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देते हैं। कहवा हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसको स्ट्रेन कर लेते हैं किसी भी कप में। ये देखिए स्ट्रेनर लेके इस तरह से हम इसको स्ट्रेन कर लेते हैं, छान लेते हैं। ये हमने इसको छान लिया, और इसमें जब हम इसको बना लेंगे तो अब आपके पास चॉइस है, आप नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें, आप चीनी भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे इफ़ेक्टिव ये हनी रहता है, शहद रहता है। ये 1 टीस्पून मैंने इसमें, ये देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा हनी है, ये हमने इसमें ऐड कर दिया। और इसको अच्छी तरह से इसमें गरम गरम में मिक्स करेंगे, और इसको गरम गरम ही पियेंगे चाय की तरह, ठंडा नहीं करना आपने। ये देखिए जी हमारा कहवा रेडी हो चुका है। ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत इफ़ेक्टिव है। दुआओं में याद रखिएगा। इसके साथ ही हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।